हाँ अरे बाप रे, चलो मैं यहाँ से ये खाद उतार लेता हूँ क्योंकि मुझे ये आज खेतों पर जाकर धानों में बिखेर कर आना है। मैं सबसे पहले ये कट्टा उतार कर नीचे बाल्टी में खाद भर लेता हूँ। हाँ मैंने तो बाल्टी खाद से फुल भर ली। चलो मैं अब इसे ले जाकर ठेली में रख देता हूँ और फिर इसे जाकर ले जाता हूँ क्योंकि खेतों पे भैया मेरा इंतजार कर रहे होंगे, इसलिए मैं जल्दी से यहाँ से चला जाता हूँ। भाई ये देखो मैं तो खाद लेकर आ गया, अब मैं क्या करूँ? भाई तू पूछ क्यों रहा है, तू खुद ही बखेर दे। हाँ ठीक है भैया, मैं जल्दी से ये बाल्टी ले जाकर पूरे धानों में खाद बखेर देता हूँ। भाई जो खेती करते हैं वो एक लाइक कर दो और चैनल